तो आओ यार अपने कान में ईयरफोन्स डाल लो। क्या डाल भी लिए? बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा। खैर शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आप सभी का स्वागत है फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। आई होप आप सब अच्छे होंगे और आपका दिन भी अच्छा होगा। तो आज हम जा रहे हैं साक्षी इसलिए क्योंकि बाइक का सर्विसिंग करवानी है। तो अभी हम निकल चुके हैं रूम से और अभी हम पहुंचने वाले हैं स्टेशन, जो कि ये जगह आपको पता होगा। यहाँ पे चेकिंग होता है। भाई मेरे पास लाइसेंस भी नहीं है, तो छुपा के जाना पड़ रहा है। कहीं पकड़ लिया तो फिर चालान काट देगा। तो ब्लॉग में बने रहिएगा। अरे चच्चा, ये तो रेलवे पुलिस है, कोई दिक्कत नहीं है अपन को रेलवे पुलिस से। आज तो मौसम बहुत मस्त है यार, मतलब उतना ठंडा नहीं लग रहा है, बट धूप भी नहीं दे रहा क्योंकि बादल क्या हुआ है, तो धूप कहाँ से आएगा। बाप रे बाप, जमशेदपुर छोटा पड़ जा रहा है यार, गाड़ी ज़्यादा हो जा रहा है। वैसे ये मेरा तीसरा ब्लॉग है। आई होप आपको पसंद आएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि मेरी वीडियो आपके दोस्तों तक भी पहुँचे और वो भी देखें। अगर उनको पसंद आएगा मेरा ब्लॉग तो शायद चैनल सब्सक्राइब कर देंगे। तो बस आप लोग से ये रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल को एकदम सब्सक्राइब कीजिएगा गाइस। अगर सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तो फिर कैसे होगा। अरे बाप रे बाप, यहाँ जाम ना लगे तो हो ही नहीं सकता है जमशेदपुर में। देख रहे गाइस कितना जाम है यार। बाइक चलाना मुश्किल हो जाता है। इधर से भी जाम है, इधर से भी जाम है, अब यहीं से जाना होगा। चलिए बच्चा, इतना जाम, कभी कभी तो बाइक चलाने मन नहीं करता है जाम की वजह से। ऊपर से पुलिस वालों का चेकिंग, उनकी वजह से और जाम लग जाता है। बस पहुंचने ही वाले हैं। यहाँ से हम मोबिल और मोबिल फिल्टर ले लेंगे और बाहर डलवाएंगे। लेफ्ट वाला इंडिकेटर दे देते हैं। बस पहुंच गया। क्या भैया मोबाइल लेना था। यामा भी फिर और मोबाइल फिल्टर। तो अभी हम पहुँचे जाड़े स्टेडियम का सामने। आप देख सकते हैं जाड़े स्टेडियम है। अभी तो ISL भी बंद है, वरना यहाँ पे मैच होता है। बड़ी बहुत मज़ा आता है यार मैच देखने। अरे कौन पागल इंसान है यार, ऐसे लोग मार रहा है। बगल में आपका किन स्टेडियम नहीं है और सामने में आपका डायमंड पार्क
कभी आइए, अगर आप नहीं आए हैं तो आइए यार, देखिए अब हमारे जमशेदपुर को कितना प्यारा है। वहाँ डायमंड पार्क है उधर में, बस पहुँचने ही वाले हैं और कुछ दूर है। अभी हम बिष्टुपुर पहुँच ही चुके हैं और ये अंदर अंदर वाला रास्ता है जो आपको पीएम मॉल की ओर भी ले जाएगा, या फिर यहाँ आगे इस पर जाइएगा तो आदित्य पुलिया हम जाएंगे, इधर लेफ्ट जाएंगे क्योंकि मेरे को उधर ही काम है, उधर ही मोबिल डलवाना है। होटल का पूछना है क्लीन होगा या नहीं होगा। मेरा इंडिकेटर का बहुत प्रॉब्लम है गाइस, हम अगर इधर लेफ्ट वाला देंगे या फिर राइट वाला देंगे, चारों ऑन हो जाता है, पता नहीं क्यों। गए थे एक बार बनवाने के लिए तो बोलता है इधर सब ठीक है, बस पीछे आपका कुछ फॉल्ट रहेगा बोल रहा था। अब देखवाना होगा इसका भी। 2000 years later. पहुँच गए हम यहाँ पे मेरे को आना था। यहाँ पूछते हैं मोबिल डाल देगा या नहीं डाल देगा, इसको पूछेंगे। भैया वो मोबिल डलवाना था, मोबिल डलवाना था। हाँ हाँ हाँ, किधर लगाएंगे गाड़ी, गाड़ी किधर लगाएंगे? तो अपना मोबाइल चेंज कराने का प्रोसेस शुरू हो गया। भैया आया था और तो जहाँ से मोबाइल निकलता है बोला मैं खोल दे, और मोबाइल निकल रहे थे ना, तो फिर आएंगे तो अपना जो मोबाइल है वो डालेंगे, फिर मुझे फिल्टर लगाना है, फिर दूसरा उसका वो ब्रेक पैड भी चेंज करवाने, क्योंकि आवाज़ कर रहा है पीछे करने पे, मैंने पीछे करने पे शायद टूट गया होगा। तो बस इतना ही काम कराना है। वैसे मेरे को होटल का भी काम कराना था जो आगे नहीं होगा क्योंकि बहुत शाम हो गया और सब अपना अपना दुकान बंद करेंगे ना। ऐसा थोड़ी है कि यार पूरा दिन काम किया फिर रात को भी काम करेगा। तो बस अब अपना मोबिल डाल रहे भैया, फिर मोबिल फिल्टर लगाएंगे, उसके बाद अपना पीछे का काम करवाना है। इतना ही ब्लॉग अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों को भी। तो बस इतना कीमती समय देने के लिए आप लोग का धन्यवाद। ऐसे ही ब्लॉग में बने रहिएगा। अगर ऐसा कुछ है जो आपको सजेशन करना है मेरे को, तो आप बेफिक्र कर सकते हैं, मेरे को बोल सकते हैं। तो बस इतना ही आज के लिए, मिलते हैं।